अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, 10th फिजिक्स चैप्टर 11 साउंड्स की एक्सरसाइज की रिव्यू क्वेश्चंस को हम सॉल्व कर रहे हैं। ये हमारी वीडियो का पार्ट 2 है। पार्ट 1 का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और जिन स्टूडेंट्स को ये हैंड रिटन नोट्स चाहिए मुझे कमेंट में बताएं, मैं आपको नोट्स प्रोवाइड कर दूंगी। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन 11.11 से। व्हाट इज डिफरेंस बिटवीन फ्रीक्वेंसी एंड पिच, डिस्क्राइब द रिलेशन ग्राफिकली। हम लोग इन्हें फ्रीक्वेंसी और पिच का डिफरेंस बताना है और ग्राफिकली ग्राफ के जरिए से इनके रिलेशन को शो करना है। फ्रीक्वेंसी की डेफिनेशन है नंबर ऑफ वेव्स पासिंग थ्रू अ पॉइंट इन 1 सेकेंड। एक सेकेंड के अंदर एक स्पेसिफिक पॉइंट से कितनी वेव्स ट्रेवल होती हैं, ये फ्रीक्वेंसी कहलाती है। इसका यूनिट हर्ट्ज है। जबकि जो पिच है इट इज़ द कैरेक्टरिस्टिक ऑफ साउंड बाय विच डिस्टिंग्विश बिटवीन श्रिल एंड ग्रेव साउंड। ये वो कैरेक्टरिस्टिक है जिसके ज़रिए से हम लोग श्रिल और ग्रेव मतलब बारीक और भारी आवाज़ के अंदर फ़र्क जो है पता करते हैं, उसको हम लोग कहते हैं पिच। अब रिलेशन आता है दोनों का। हम लोगों ने ग्राफ के जरिए से रिलेशन शो करना था, तो मैंने यहाँ पे ग्राफ ड्रॉ किया है। दो डायग्राम्स हैं। पहले डायग्राम में देखिए एक वेव है और दूसरे डायग्राम में भी एक वेव है। अब हमने देखना है कि फ्रीक्वेंसी किसकी लो है और पिच किसकी लो है, पिच किसकी हाई है। फ्रीक्वेंसी होता है नंबर ऑफ वेव्स पासिंग थ्रू अ पॉइंट इन 1 सेकेंड। फर्ज कर लें कि यहाँ से यहाँ तक का जो टाइम पीरियड है ये सेकंड है। तो पहली वाली डायग्राम के अंदर आप देखिए एक सेकंड में से कितनी वेव यहाँ से ट्रेवल कर रही है, एक और दो वेव्स बस। लेकिन वही हम निचवल डायग्राम में आए तो यहाँ से लेके यहाँ तक अगर एक सेकंड है तो एक सेकंड में कितनी ज़्यादा वेव्स ट्रेवल कर रही हैं। तो इसलिए हम कहेंगे कि ऊपर वाला जो डायग्राम है इसके अंदर नंबर ऑफ वेव्स पासिंग थ्रू अ पॉइंट इन 1 सेकेंड कम है और नीचे जो है ज़्यादा नंबर ऑफ वेव्स पास कर रही हैं, इसलिए ऊपर वाली जो डायग्राम है इसमें फ्रीक्वेंसी कम है और निचवल डायग्राम में फ्रीक्वेंसी हाई है। अब इनका रिलेशन क्या है, ये दोनों आपस में डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। अगर फ्रीक्वेंसी ज़्यादा होगी तो पिच भी ज़्यादा होगी और अगर किसी साउंड की फ्रीक्वेंसी कम होगी तो पिच भी कम होगी। और ये वाली जो डायग्राम है ये इस चीज़ का प्रूफ दे रही है कि फ्रीक्वेंसी कम है तो पिच कम है, फ्रीक्वेंसी ज़्यादा है तो पिच ज़्यादा है। नेक्स्ट आते हैं अपने क्वेश्चन नंबर 11.2 की तरफ। डिस्क्राइब द इफेक्ट ऑफ चेंज इन एम्पलीट्यूड एंड लाउडनेस। एम्पलीट्यूड के चेंज करने से लाउडनेस के ऊपर क्या इफेक्ट होता है ये हमने बताना है और हमने बताना है द इफेक्ट ऑफ चेंज इन फ्रीक्वेंसी ऑन पिच ऑफ साउंड। फ्रीक्वेंसी को चेंज करने से साउंड की पिच के ऊपर क्या असर होगा, ये दो बातें हम लोगों ने बतानी है। तो मैंने 2 पॉइंट्स बनाए हैं। एग्जाम में कोशिश किया करें कि आप पॉइंट्स बना के लिखा करें ताकि आपके मार्क्स गेन करने की एबिलिटी या चांसेस जो हैं वो ज़्यादा हो जाए। अगर हम लोग एम्पलीट्यूड को इंक्रीज़ करते हैं, एक बॉडी का अगर एम्पलीट्यूड इंक्रीज़ करेगा तो लाउडनेस भी इंक्रीज़ करेगी, क्योंकि एम्पलीट्यूड और लाउडनेस जो है ये आपस में डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। आप यहाँ पे लिख भी सकते हैं रिलेशन में कि एम्पलीट्यूड और लाउडनेस ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। अगर किसी वाइब्रेटिंग बॉडी की एम्पलीट्यूड इंक्रीज़ करेगी तो उसकी लाउडनेस भी इंक्रीज़ करेगी और वाइस वर्सा, मतलब एम्पलीट्यूड अगर डिक्रीज़ करेगी तो लाउडनेस भी डिक्रीज़ करेगी। फिर आ जाता है हमारे पास फ्रीक्वेंसी। ये हम लोग पहले पढ़ चुके हैं। फ्रीक्वेंसी और पिच का रिलेशन ये भी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। अगर फ्रीक्वेंसी ज़्यादा होगी तो हमारे पास पिच भी ज़्यादा होगी और अगर फ्रीक्वेंसी कम होगी तो आवाज़ की पिच भी कम हो जाएगी। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन 11.13। इफ़ द पिच ऑफ साउंड इज इंक्रीज व्हाट इज़ द चेंज इन फॉलोइंग। अगर साउंड की पिच को हम इंक्रीज़ करेंगे तो फ्रीक्वेंसी, वेवलेंथ, वेव वेलोसिटी और एम्पलीट्यूड में क्या चेंज आएगा। फर्स्ट पॉइंट है फ्रीक्वेंसी। हम लोग ने पहले भी पढ़ा है कि फ्रीक्वेंसी और जो पिच है ये आपस में डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। अगर पिच इंक्रीज़ करेगी तो फ्रीक्वेंसी भी इंक्रीज़ करेगी। सेकंड पॉइंट आता है वेवलेंथ। वेवलेंथ का रिलेशन इस इक्वेशन से दिया हुआ है। वेवलेंथ इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है फ्रीक्वेंसी के, मतलब कि वेवलेंथ जो है वो पिच के भी इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होगी। अगर पिच इंक्रीज़ करेगी तो वेवलेंथ डिक्रीज़ कर जाएगी। थर्ड पे आता है वेव वेलोसिटी। पिच के इंक्रीज़ करने से वेव वेलोसिटी के ऊपर कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, वो सेम ही रहेगी। और लास्ट पे आता है एम्पलीट्यूड। जो एम्पलीट्यूड है ये डिपेंड नहीं करती वेव पिच के ऊपर, इसलिए एम्पलीट्यूड जो है ये चेंज नहीं होगी पिच के चेंज करने से। नेक्स्ट आता है 11.14। इफ़ वी क्लैप और स्पीक इन फ्रंट ऑफ अ बिल्डिंग। अगर हम लोग किसी बिल्डिंग के सामने बोलें या क्लैपिंग करें किसी पार्टिकुलर डिस्टेंस के ऊपर तो हमें अपनी आवाज़ रीहेयर आवर साउंड आफ्टर सम टाइम, तो कुछ देर बाद हमें अपनी आवाज़ दोबारा सुनती है। व्हाट इज़ द प्रोसेस, और इसको हम लोग ने एक्सप्लेन करना है। ये वाली जो साउंड जो टकरा के वापस आती है हमारे पास, इसको हम लोग इको कहते हैं और ये रिफ्लेक्शन ऑफ साउंड की वजह से होती है। जब साउंड हमारी जाती है, दीवार में टकराती है और वापस आती है तो वो रिफ्लेक्ट होके आ रही होती है, इसलिए उसकी आवाज़ जो हमें दोबारा सुनती है। दिस साउंड विच वी हेयर इज़ कॉल्ड इको। इसको हम इको कहते हैं और ये रिफ्लेक्शन ऑफ साउंड की वजह से होती है। जब एक साउंड इंसिडेंट होती है किसी सरफेस के ऊपर या किसी मीडियम के ऊपर और वहाँ से बाउंसेस बैक करती है, बिल्कुल रिफ्लेक्शन वाली डेफिनेशन है। पहले मीडियम के अंदर दोबारा वापस आती है टकरा के, तो उसको हम लोग रिफ्लेक्शन ऑफ साउंड या इको कहते हैं। बहुत सिंपल और इम्पोर्टेंट फिनोमेना है। नेक्स्ट क्वेश्चन 11.15 है।
व्हाट इज़ ऑडिबल फ्रीक्वेंसी रेंज फॉर ह्यूमन एयर? हमारे कान की जो फ्रीक्वेंसी जिसके ज़रिए से हम लोग इजीली सुन सकते हैं वो रेंज कौन सी है? क्या ये वाली रेंज पीपल टू पीपल वेरी करती है? एक्सप्लेन। जो ह्यूमंस की ऑडिबल फ्रीक्वेंसी रेंज है वो 20 हर्ट्ज से 20,000 हर्ट्ज है। इस रेंज के दरमियान की जो आवाज़ें होती हैं हम सिर्फ वो सुन सकते हैं और ये एज के साथ वेरी करती है। जैसे जैसे हमारी एज बढ़ती है या जो लोग बुढ़ापे में चले जाते हैं उनकी ये वाली जो रेंज है वो कम हो जाती है, इसलिए उनके लिए दूसरों की बातों को समझना बहुत मुश्किल हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 11.16 है एक्सप्लेन द नॉइस एंड नॉइस सेंस। नॉइस पोल्यूशन नॉइस सेंस के बारे में हम लोगों ने एक्सप्लेनेशन देनी है। तो नॉइस वाला टॉपिक आपकी बुक में था, मैंने उसको यहाँ पे लिखा है, तो इसको पॉइंट्स में भी आप बना के लिख सकते हैं, चाहे तो पैराग्राफ की फॉर्म में लिख दें, लेकिन पॉइंट्स में अगर आप लिखते हैं तो वो चीज़ ज़्यादा इफेक्टिव होती है, उसमें मार्क्स लेने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। Some sounds produce unpleasant effect on our ears like sound of machinery, the slamming of door and sound of traffic in big cities. सिंपल सी बात है, आप अपनी वर्डिंग में लिख सकते हैं कुछ आवाज़ें जो हैं हमारे कानों के ऊपर बहुत अनप्लेजेंट इफेक्ट काज करती हैं, बहुत नापसंदीदा शोर होता है, उसको हम नॉइस कहते हैं। जैसे कि मशीनरी की आवाज़ें, मशीनों के चलने की, दरवाजे को हम अगर ज़ोर से बंद करें तो वो ठक की आवाज़, जो ट्रैफिक की आवाज़ें, तो ये सब जो हैं ये नॉइस कहलाती हैं। ज़्यादातर ये कॉमन होती हैं बड़े शहरों के अंदर। साउंड विच हैज़ जैरिंग एंड अनप्लीजिंग इफेक्ट ऑन आवर एयर्स इज कॉल्ड नॉइस। ये नॉइस की डेफिनेशन है, वो साउंड जिसके हमारे कानों के ऊपर अनप्लेजेंट या जैरिंग इफेक्ट होता है उसको हम लोग कहते हैं नॉइस। जैरिंग का मतलब होता है अनोइंग या अनप्लेजेंट। नॉइस करस्पॉन्ड्स टू इरेगुलर एंड सडन वाइब्रेशन प्रोड्यूस्ड बाय सम साउंड्स। अगर कोई साउंड जो है वो इरेगुलरली प्रोड्यूस हो रही है या उसमें वाइब्रेशंस आ रही हैं बहुत ज़्यादा सडन, तो उसको हम कहेंगे नॉइस है ये। फिर आते हैं इफेक्ट्स ऑफ नॉइस, इनको आप पॉइंट्स में लिखें तो ज़्यादा बेहतर होगा। नॉइस के नेगेटिव इफेक्ट्स होते हैं ह्यूमन हेल्थ के ऊपर, जैसे कि ये हमें हेयरिंग लॉस काज कर सकती है, बहरापन हो सकता है, स्लीप डिस्टर्बेंस, इंसोम्निया या स्लीप की डिस्टर्बेंस आ सकती है, एग्रेशन आ सकती है, जारहाना अंदाज जिसको हम कहते हैं, जारहियत, हाइपरटेंशन, हाई ब्लड प्रेशर वगैरह की बीमारियां, स्ट्रेस लेवल बढ़ सकता है साउंड से। तो ये नॉइस के इफेक्ट्स हैं। नॉइस कैन आल्सो कॉज एक्सीडेंट्स बाय इंटरफेयरिंग विद कम्युनिकेशन एंड वार्निंग सिग्नल्स। उसके अलावा नॉइस जो है अगर ट्रैफिक पे हो तो वह एक्सीडेंट्स काज कर सकती है। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन 11.17 डिस्क्राइब द इम्पोर्टेंस ऑफ अकॉस्टिक प्रोटेक्शन। अकॉस्टिक प्रोटेक्शन का वर्ड जो है हम लोग ने पिछली क्लास में भी पढ़ा हुआ है। अकॉस्टिक प्रोटेक्शन हम एक ऐसे मेथड को कहते हैं जिसके ज़रिए से हम लोग सॉफ्ट पोरस सरफेस को यूज़ करते हुए जो नॉइस होती है, जो अनडिज़ायरेबल साउंड होती है, उसको अब्जॉर्ब कर लेते हैं। तो इस मेथड को कहते हैं अकॉस्टिक प्रोटेक्शन। इसकी इंपॉर्टेंस पढ़ते हैं और देखेंगे एग्जांपल्स के ज़रिए कि हमारी डेली लाइफ में अकॉस्टिक प्रोटेक्शन कहाँ कहाँ पे हुआ है। इसको पढ़ते हैं हम लोग। रिफ्लेक्शन ऑफ साउंड इज़ लेस प्रोमिनेंट इन द सरफेस इज सॉफ्ट एंड इरेगुलर। अगर सरफेस सॉफ्ट और इरेगुलर है तो वहाँ पे जो साउंड की रिफ्लेक्शन है वो कम होगी, लेकिन अगर जो सरफेस है वो प्रोमिनेंट होगी, रिजिड या अगर स्मूथ सरफेस होगी तो वहाँ पे रिफ्लेक्शन ऑफ साउंड ज़्यादा होती है। अगर कोई सरफेस नरम होगी या फिर इरेगुलर होगी तो वहाँ पे रिफ्लेक्शन होना मुश्किल होता है, लेकिन अगर कोई सरफेस स्मूथ होती है या रिजिड होगी, सख्त, वहाँ से रिफ्लेक्शन ज़्यादा होगी। मतलब अगर हमारे पास सॉफ्ट या इरेगुलर सरफेसेस हो जाएं तो वहाँ पे नॉइस प्रोडक्शन बहुत कम हो जाती है। नेक्स्ट पॉइंट आता है सॉफ्ट पोरस मटेरियल। सॉफ्ट पोरस मटेरियल जो होते हैं जैसे कि ड्रैपरीज हम लोग कर्टन्स को कहते हैं जो पर्दे लगे होते हैं, एंड रग्स और रग्स जैसे कारपेट्स वगैरह, ये अब्जॉर्ब करते हैं लार्ज अमाउंट ऑफ साउंड एनर्जी को, दस क्वाइट इको एंड सॉफ्टनिंग नॉइस। अगर हम लोग अपने ऑफिसेज या घरों वगैरह के अंदर ड्रैपरीज या रग्स को यूज़ करें, ऑफिसेज में बड़े बड़े पर्दे यूज़ किए जाते हैं या कारपेट्स वगैरह यूज़ किए जाते हैं ताकि उसके अंदर जो नॉइस है वो अब्जॉर्ब हो जाए, तो उससे इको होना प्रोड्यूस नहीं होगी इको, और हमारे ऑफिसेज के अंदर या घरों में नॉइस प्रोडक्शन बहुत कम हो जाएगी। बाय यूजिंग सॉफ्ट एंड साउंड इंसुलेटिंग मटेरियल्स, अगर हम लोग इंसुलेटिंग मटेरियल्स यूज़ करते हैं सॉफ्ट और साउंड, जैसे कि कर्टन, जैसे कि पर्दे, कारपेट, ये डबल ग्लास विंडोज़, डबल ट्रिपल शीशों वाली अलमारियाँ अगर हम यूज़ करते हैं तो वो नॉइस को कम कर देते हैं। स्टूडेंट्स, ऑफिसेज के अंदर एक प्रोटेक्शन भी कराई जाती है जिसको हम लोग साउंड प्रूफिंग स्प्रे फॉर्म कहा जाता है। ये ऑफिसेज के अंदर जब दीवारें बनती हैं तो दीवारों के अंदर जो है एक फॉर्म के ज़रिए से उसको फिल कर दिया जाता है ताकि उसमें से एक दीवार से दूसरी दीवार के अंदर नॉइस जो है वो ट्रैवल ना कर सके। इसी तरह ऑफिसेज के अंदर अकॉस्टिक इंसुलेशन भी करवाई जाती है, जैसे हमारे सीलिंग लगाई जाती है, इसी तरह दीवारों के अंदर भी सीलिंग की जाती है, अकॉस्टिक इंसुलेशन की जाती है ताकि नॉइस जो है वो कम प्रोड्यूस हो सके, एक कमरे का शोर दूसरे कमरे में जा ना सके
और अगर एक कमरे में शोर हो रहा है तो वो उसकी दीवारों के अंदर अब्जॉर्ब हो जाए, इको ना हो। तो इस तरह की प्रोटेक्शन जो होती हैं इनको हम लोग अकोस्टिक प्रोटेक्शंस कहते हैं, जिनके जरिए से हम लोग अपनी नॉइस पोल्यूशन को कम करते हैं। इफ द सरफेस ऑफ क्लासरूम्स एंड पब्लिक हॉल्स आर टू अब्जॉर्बेंट, अगर क्लासरूम्स या पब्लिक हॉल्स की जो सरफेस है, दीवारें हैं, उनको हम लोग अब्जॉर्बेंट बना दें तो फिर साउंड जो है, देन साउंड लेवल इज यहाँ पे लो होना है, लो फॉर ऑडियंस, तो फिर ऑडियंस के लिए साउंड लेवल लो हो जाता है। तो पब्लिक हॉल्स के अंदर जहाँ पे हमारे टीचर्स जैसे हमें लेक्चर देते हैं, उन हॉल्स के अंदर दीवारों को इरेगुलर नहीं बनाया जाता, स्मूथ बनाया जाता है, ताकि वहाँ पे इको हो और साउंड जो है पूरे कमरे के अंदर फैल जाए। लास्ट क्वेश्चन आता है 11.18। इसको पढ़ने से पहले मेरी आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है कि काइंडली इन वीडियोस को अपने क्लास फेलोज और अपने फ्रेंड्स के साथ लाजमी शेयर किया करें। और उसके अलावा आपको मैं एक इम्पॉर्टेंट बात बताती चलूँ कि मेरी स्पेशलाइजेशन केमिस्ट्री के अंदर है, तो मेरी केमिस्ट्री की प्लेलिस्ट है शॉर्ट क्वेश्चंस के ऊपर एक्सरसाइज के चैप्टर वाइज। उस प्लेलिस्ट को जाके लाजमी देखिएगा। और मोबाइल नोट्स किसी को चाहिए हो तो मुझे कमेंट करें, मैं कमेंट्स को ज़रूर रिप्लाई करती हूँ। कमेंट रिप्लाई करने में 1 या 2 दिन तक डिले हो जाता होता है, लेकिन मैं करती लाजमी होती हूँ रिप्लाई, और सबको रिप्लाई करती हूँ। तो आप लोग कमेंट लाजमी किया करें, अपने व्यूज़ दिया करें, और आपको अगली वीडियोस कैसी चाहिए, किन टॉपिक्स पे चाहिए, अपने सजेशन सब बताया करें। और ख़ास तौर पे केमिस्ट्री की बुक में से जिन स्टूडेंट्स को जो टेस्ट योरसेल्फ वाले क्वेश्चन होते हैं उनका सोल्यूशन चाहिए हो, या कोई लॉन्ग क्वेश्चन जिसका आपको सोल्यूशन ना मिल रहे हो, तो आप मुझे वो कमेंट किया करें। केमिस्ट्री जो मेरा स्पेशल फील्ड है वो मैं ज़्यादा अच्छी पढ़ाती हूँ। कंप्यूटर ये फिजिक्स पढ़ाने की मैंने सिर्फ कोशिश की है। आई होप सो ये वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल रहे। लास्ट क्वेश्चन आता है 9.18। व्हाट आर द यूजेस ऑफ अल्ट्रासाउंड्स इन मेडिसिन। आपकी बुक के अंदर अल्ट्रासाउंड का पूरा टॉपिक दिया हुआ है, बहुत इंपॉर्टेंट, लॉन्ग भी है, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार रिपीट हुआ हुआ पास पेपर में। तो आप उसमें से कोई से 2-3 पॉइंट्स अपनी वर्डिंग में शॉर्ट करके लिख सकते हैं। यहाँ पे मैंने भी 2-3 पॉइंट बताए हैं। अल्ट्रासाउंड आपको पता है कि ये बहुत कॉमनली यूज्ड चीज़ है हमारे हॉस्पिटल्स के अंदर, क्लिनिक्स के अंदर, और ये बॉडी की जो इंटरनल ऑर्गन्स है उनका स्कैन करके देता है। इन मेडिकल फील्ड अल्ट्रासोनिक वेव्स आर यूज्ड टू डायग्नोज एंड ट्रीट डिफरेंट एलिमेंट्स डिफरेंट बीमारियों को या जख्मों को डायग्नोज करने के लिए। डायग्नोसिस कहते हैं तशखीस करना, पता लगाना किसी बीमारी का, तो ये ज़्यादातर इसको डायग्नोसिस के लिए यूज़ किया जाता है। पावरफुल अल्ट्रासाउंड इज़ नाउ बीइंग यूज्ड टू रिमूव ब्लड क्लॉट्स फॉर्म्ड इन आर्टरीज। और अब जो जदीद टेक्निक्स आई हैं अल्ट्रासाउंड्स की, वो आर्टरीज से ब्लड क्लॉट्स को भी रिमूव करवा सकते हैं उसकी हेल्प से। हम अल्ट्रासाउंड कैन आल्सो बी यूज टू गेट द पिक्चर्स ऑफ थायराइड ग्लैंड एंड डायग्नोस्टिक पर्पस। इसके ज़रिए से हम अपने इंटरनल ऑर्गन्स की पिक्चर्स ले सकते हैं। उसके अलावा आप चाहें तो इसमें और पॉइंट्स भी ऐड कर सकते हैं अपनी बुक से। तो स्टूडेंट्स, वीडियो कैसी लगी है मुझे कमेंट सेक्शन में लाजमी बताइएगा। अल्लाह हाफिज़, बहुत जल्द मिलते हैं हम लोग अगली वीडियो के अंदर।